सर्दियों में मिलने वाले बढ़िया मटर को हम 1 साल तक प्रिजर्व करके रखेंगे बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो सबसे पहले हम मटर को उबाल लेंगे। उबालते टाइम इसमें 1 चम्मच नमक और 1 चम्मच चीनी डाल देंगे, जिनसे इनका कलर बिल्कुल खराब नहीं होगा और ये ऐसे के ऐसे बने रहेंगे 1 साल तक। गर्म पानी में जब सारे मटर ऊपर तैरने लगे तो इनको बाहर निकाल लेंगे और बाहर चलनी में निकाल के ठंडा पानी डाल देंगे और फिर इनको छाया में पंखे के नीचे सुखा लेंगे 2 से 3 घंटे। जब हम इनको फ्रीजर में रखेंगे तो इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अब आप इनको एयर टाइट कंटेनर में या जिप लॉक बैग में भर के रखें। 1 साल तक ये बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो कर लें।